जिंजर टॉफी कहिए या फिर कफ कैंडी, बात तो एक ही है। खाने में तो क्या जबरदस्त है, गले में खराश और कफ जैसी परेशानियों से भी राहत देती है। अदरक के साथ एक तो टुकड़ा हल्दी लेके या तो पीस लें या फिर क्रश कर लें। अब जितना अदरक उसका डबल गुड़ लेके मीडियम आंच पर पकाएं। इसमें ऐड करें हरी इलायची का पाउडर, सेंधा नमक और काली मिर्च। अब इसको तब तक पकाना है जब तक गुड़ पानी में सेटल ना हो जाए। इसको पानी में डाल के चेक करें, तोड़ें तो टन की आवाज़ आनी चाहिए। जैसी शेप आपको चाहिए वैसे शेप कर लें और हिमाचली स्वाद को फॉलो कर लें।